الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون صدق الله العلي العظيم صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه بر حبیب خدا خاتم الانبیاء باواز بلند صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل ما شاء الله لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي ليس لقضائه دافع ولا لعطائه مانع ولا كصنعه صنع صانع الصلاة والسلام والتحية والإكرام على اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا و مولا الثقلین سید الکونین جد الحسنین ابی القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين الميامين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين اللهم صل وسلم وزد وبارك على صاحب الدعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمعاصر الباكرية والعبد
والآثار الجعفرية والعلوم القاسمية والحجج الرضوية والجود التقوية والنقابة النقوية والهيبة العسكرية والغيبة الإلهية عني القائم المهدي. أما بعد فقد قال الله في كتابه الحكيم والفرقان المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا اشد حبا للہ. درود پڑھیے محمد اور آل محمد کی ذوات مقدسہ پر. اللہم صل علی محمد آل محمد وعجل. محبت پروردگار اور اہل بیت اطہار کے عنوان سے سلسلہ گفتگو آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. پروردگار عالم قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ جس آیہ کریمہ کا انتخاب کیا سورہ بقرہ کی آیت نمبر 165 پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے کہ لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو اللہ کے علاوہ دوسرے معبود اخذ کر لیتے ہیں, دوسرے معبودوں کو لے لیتے ہیں, دوسرے معبودوں کی اطاعت شروع کر دیتے ہیں, اور صرف اطاعت ہی نہیں کرتے, صرف اخذ ہی نہیں کرتے, صرف قبول ہی نہیں کرتے, بلکہ ان سے اس طرح محبت کرتے ہیں جس طریقے سے خدا سے محبت کی جانی چاہیے. سبحان اللہ. اور اس کے بعد پروردگار جب مذمت کر لیتا ہے برے لوگوں کی تو اس کے بعد اچھے لوگوں کی صفت بیان کر رہا ہے. والذین آمنوا اشد حبا للہ, اور وہ لوگ کہ جو اللہ پر ایمان لے کر آئے وہ اللہ سے محبت کرنے میں بہت شدید ہے, بہت زیادہ محبت کرنے والے ہیں اللہ سے. پروردگار قرآن مجید میں اسلوب بیان سکھا رہا ہے, پروردگار بات کرنے کا طریقہ بھی سکھا رہا ہے قرآن مجید میں, کیونکہ قرآن کریم معجزہ ہے. جہاں پہ قرآن مجید یہ پیغام رکھتا ہے کہ مفہوم اہم ہے, وہیں پر بات کا اسلوب بھی اہم ہے, اور یہی اس کے معجزہ ہونے کی دلیل ہے. قرآن مجید وہ کتاب ہے کہ جب ہم کتابوں کا مطالعہ کرتے ہیں, جب ہم زبانوں کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں مختلف زبانوں میں دو طرح کے تصانیف ملتی ہیں, دو طرح کا لٹریچر ملتا ہے, یا وہ نثر ہوتا ہے یا وہ نظم ہوتا ہے. یہ قرآن کریم کا معجزہ ہے کہ قرآن کریم نہ نثر ہے نہ نظم ہے, اور اس کے باوجود نثر بھی ہے اور نظم بھی ہے. نہ نثر کہہ سکتے ہیں اور نہ نظم کہہ سکتے ہیں, اس کے باوجود نثر بھی ہے اور نظم بھی ہے. یہی قرآن کا معجزہ ہے کہ ہر نبی کو معجزہ دیا گیا اس زمانے کے اعتبار سے, اور جب زمانہ ختم ہوا تو معجزہ ختم ہو گیا. لیکن یہ قرآن کا معجزہ ہے کہ اس وقت سے لے کر آج تک قرآن معجزہ ہے, اور تا قیام قیامت قرآن معجزہ رہے گا. قرآن بات کرنے کا انداز سکھا رہا ہے. پروردگار پہلے بروں کی مذمت کر رہا ہے, اس کے بعد اچھوں کی تعریف کر رہا ہے. در حقیقت پروردگار بتا رہا ہے, دیکھو, عدل کے ساتھ کام لینا, جو برے ہیں انہیں برا بولتے رہنا, جو اچھے ہیں انہیں اچھا بولتے رہنا, نہ برے کو برا کہنے میں جھجک محسوس کرنا اور نہ اچھے کو اچھا کہنے میں آر محسوس کرنا, کیونکہ جو جس کا حق ہے اسے وہ دینا ہی عدل ہے. اور یہی قرآن کی روش ہے, یہی قرآن کا اسلوب ہے, یہی قرآن کا طریقہ کار ہے. دیکھیں عزیزان گرامی قدر, مقدمتاً اپنے موضوع سے قریب ہوں کہ ہر چیز کا ایک ظاہر ہوتا ہے اور ایک باطن ہوتا ہے. ہر بات, ہر کلام, اسی طریقے سے اگر قرآن کی بات کر لیں تو قرآن میں بھی ایک ظاہر ہوتا ہے اور ایک باطن ہوتا ہے. اگر آپ کوئی حادثہ, کوئی واقعہ دیکھتے ہیں تو اس حادثے اور اس واقعے کا کچھ ظاہر ہوتا ہے اور کچھ باطن ہوتا ہے. جو کم فہم اور کم بصیرت لوگ ہوتے ہیں وہ ظاہر پر آ کر ٹھہر جاتے ہیں, جو بے وقوف ہوتے ہیں, جو بے عقل ہوتے ہیں, جو بے شعور ہوتے ہیں, وہ ظاہر کو بھی نہیں سمجھ پاتے. لیکن جو عقل مند ہو, جو تھوڑا سا فہم اور بصیرت رکھتا ہو, وہ ظاہر تک پہنچ جاتا ہے. لیکن جو بصارت کے علاوہ بصیرت بھی رکھتا ہو,
या मैं अगर लफ्ज़े बदल दूं, जो आले मोहम्मद के दरबार से वाबस्ता हो, जो जाफर सादिक के मकतब का शागिर्द हो, वो वाकये की गहराई तक पहुंचकर पसे मंजर और बातिन तक पहुंच जाता है। बस हर कलाम के हर बात के जवाहिर होते हैं और बवातिन होते हैं, जाहिर होता है और बातिन होता है। इसी तरीके से दीन इस्लाम शरीयत मकतब का भी कुछ जाहिर है और कुछ बातिन है। अगर शरीयत का जाहिर देखा जाए तो आप यही जवाब देंगे, नमाज, रोजा, हज, जकात, खुम्स, अमर बिल मारूफ, नहीं अनिल मुदगर, सदका देना, अच्छी बातें करना, सच बोलना, और ये सब चीजें जो है वो अहकाम इलाही की पाबंदी करना, रसूल की इताअत करना, अमीरुल मोमिनीन की विलायत में दाखिल होना, ये सब कुछ दीन का जाहिर है। लेकिन क्या दीन का बातिन भी कुछ है? और अगर दीन का बातिन है तो कौन बताएगा कि दीन का बातिन क्या है सिवाय उनके कि जो दीन के बातिन से आगाह हो, जो रासिखून फिल इल्म हो, जो अहले जिक्र हो, और उन्होंने ही बताया और उन्होंने ही फरमाया कि हलिद दीनो इल्ल हुब वल बुग्ज़, आया दीन मोहब्बत और नफरत के सिवा भी कुछ है? इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, अद्दीनो हुवल हुब वल हुब हुवद्दीन, दीन मोहब्बत है और मोहब्बत दीन है। यानी अगर दीन के बातिन पे निगाह की जाए, सिर्फ दावा नहीं है, दलील आपके साथ लेकर आ रहा हूं। परवरदिगार ने हुक्म दिया कि मेरा जिक्र करो, परवरदिगार ने हुक्म दिया कि गर्मियों के रोजे रखो, परवरदिगार ने हुक्म दिया सर्दियों की रातों में नमाज पढ़ो, सख्त आमाल है। और सबसे सख्त तो आपको मालूम है, परवरदिगार ने हुक्म दिया अपनी जेब से जकात और खुम्स अदा करो, सख्त आमाल है। जिहाद पे जाओ, अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर अपनी शरायत के साथ अंजाम दो, और तमाम के तमाम आमाल, तमाम के तमाम वो असकार, तमाम के तमाम वो औराद के जो परवरदिगार आलम ने वाजिब किए या मुस्तहब किए या उनका हुक्म दिया, वो अपने साथ एक मुश्किल लिए हुए हैं, एक सख्ती लिए हुए हैं, एक रंज लिए हुए हैं। और इसीलिए अमीरुल मोमिनीन ने कहा था कि बेहतरीन सब्र वही है कि इताअत पर सब्र किया जाए, यानी मुश्किल है तभी सब्र करने का हुक्म दिया जा रहा है। बस जब इंसान के अंदर ये दीन का बातिन आ जाए, यानी वो मोहब्बत का रिश्ता अपने माबूद से कायम हो जाए, फिर उसको जिक्र करने में मुश्किल नहीं होगी, फिर उसको नमाज पढ़ने में मुश्किल नहीं होगी, फिर उसके लिए रोजा मुश्किल नहीं होगा। लेकिन जब तक राबता मोहब्बत का राबता ना हो, फिर जिक्र भी मुश्किल होगा, फिर नमाज भी मुश्किल होगी, फिर रोजा भी मुश्किल होगा, तमाम आमाल फिर सख्त होंगे। परवरदिगार जब ईमान लाने वालों की सिफात बता रहा है इस आयत में, तो क्या बता रहा है? अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, अल्लाह से शदीद मोहब्बत करने वाले हैं। अब हमें अपने गिरेबान में झांकना चाहिए कि हम ईमान के किस दर्जे पर फायज है। ये कुरान अलामत बता रहा है कि अशद्दु हुब्बन लिल्लाह। और सूरह मोमिनून जब आप शुरू करते हैं, कद अफलहल मोमिनून अल्लज़ीना हुम फी सलातिहिम खाशिऊन, सिर्फ और सिर्फ मोमिनीन कामयाब हैं, सिर्फ और सिर्फ ईमान लाने वाले कामयाब हैं, ये अल्लाह कुरान में ऐलान कर रहा है। और फिर ईमान लाने वालों की सिफात बयान कर रहा है। ईमान लाने वाले वो हैं कि अल्लज़ीना हुम फी सलातिहिम खाशिऊन, वो अफराद के जिनकी नमाज में खशियत मौजूद है, वो नमाज पढ़ते नहीं है बल्कि नमाज को खुशू व खुजू के साथ अंजाम देते हैं। अब यहां पे परवरदिगार नहीं कह रहा खौफ के साथ अंजाम देते हैं। हमारी जबान में जब तर्जुमा किया जाता है तो खौफ और डर का तर्जुमा किया जाता है, जबकि खशियत खौफ से बालातर एक रुतबा है। खौफ कहते हैं डर को, लेकिन खशियत और खुजू कहते हैं एक एहतराम और अजमत को नजर में रखकर किसी का एहतराम करके उसका खौफ दिल में रखा जाए। मोहब्बत के साथ जो खौफ हो उस खौफ को कहते हैं खशियत। अगर आपको कोई सख्त उस्ताद कहे कि फला काम करके आओ तो आप उसके खौफ से वो काम करेंगे, लेकिन अगर आपको कोई आलिम कहे, नसीहत करे, आप उसके एहतराम में वो काम करें तो ये है खशियत। अगर जौजा अपने शोहर की फरमाबरदारी कर रही है डर के मारे तो ये खौफ है, लेकिन अगर एक शख्स एक आलिम की नसीहत पे अमल कर रहा है या किसी के एहतराम को मलूस रखते हुए, मुझे उससे कोई खतरा नहीं है, वो मेरा कुछ कर नहीं सकता, लेकिन क्योंकि मैं उससे मोहब्बत करता हूं, क्योंकि मेरी उसकी मेरी नजर में उसकी अजमत इतनी बाला है कि मैं उसके हुक्म की फरमा बर्दारी कर रहा हूं, यह है खशियत, यह है खुजू।
मैं खौफ के मारे नहीं कर रहा बल्कि मैं मोहब्बत और अजमत की वजह से अपना सर झुका रहा हूं। परवरदिगार कहता है ईमान लाने वाले वो हैं कि जिनकी नमाज में खशियत पाई जाती है, यानी अल्लाह की अजमत और मोहब्बत की वजह से उनका सर अल्लाह की बारगाह में झुक जाता है, और ये ईमान लाने वालों की सिफत है। तो अगर मोहब्बत ना हो तो दीन पर अमल करना सख्त हो जाएगा, जिक्र और विर्द करना सख्त हो जाएगा, अल्लाह के अहकाम की पाबंदी सख्त हो जाएगी। लेकिन अगर आपने अपने माशरे में अफराद में मोहब्बत का रिश्ता कायम कर दिया और जब अब्द और माबूद के दरमियान मोहब्बत का रिश्ता कायम हो गया, फिर उसे आपको अमर बिल मारूफ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, फिर वो खुद ब खुद अपने मकसद की जानिब, अपने राह की जानिब गामजन हो जाएगा। यानी मोहब्बत उस ईंधन की मानिंद है, अगर आप गाड़ी की मिसाल लें तो उस पेट्रोल की मानिंद है कि जो गाड़ी के इंजन को, गाड़ी की मोटर को खुद ब खुद चलाएगी। यानी ये मोहब्बत इंसान के दिल में अगर आ जाए फिर खुद ब खुद वो खुदा के सामने सजदा रेज होगा, और यही मोहब्बत है कि जो आले मोहम्मद में नजर आती है, यही मोहब्बत है जो दरे फातिमा पे नजर आती है। और रफा जब मोहब्बत की तारीफ करते हैं तो वो मोहब्बत के आसार को बयान करते हैं। अगर मोहब्बत की एक जाहिरी तारीफ, जाहिरी माना आपकी खिदमत में बयान किया, मोहब्बत का मंशा और मोहब्बत का सरचश्मा आपकी खिदमत में बयान किया कि किस वजह से मोहब्बत ईजाद होती है और किन कमालात की वजह से इंसान मोहब्बत करता है, और जिसके पास कमाल होता है इंसान उसी से मोहब्बत करता है। और रफा जब मोहब्बत के आसार को बयान करते हैं तो इस अंदाज में बयान करते हैं कि मोहब्बत उसका नाम है, उस कल्बी कैफियत का नाम है कि जहां पर मुहिब अपने महबूब की ऐसी मुआफिकत करने लगता है, अपने महबूब के साथ ऐसी हमाहंगी इख्तियार कर लेता है कि फिर चाहे महबूब हाजिर हो या गायब, मुहिब का अमल महबूब के मुताबिक होता है। अब ये फर्शी अजा है ना, यहां पे अपने आप को देखना है कि मैं कितना मोहब्बत के दर्जे पर फायज हूं। और रफा बयान करते हैं कि मोहब्बत उसे कहा जाता है कि जब इंसान मुहिब के आमाल में, उसकी रफ्तार में, उसके किरदार में, उसकी गुफ्तार में अपने महबूब की झलक छलकने लगे, उस वक्त कहा जाता है ये मोहब्बत करता है। कहते हैं मोहब्बत उस वक्त होती है जब मुहिब अपने ऊपर अपने महबूब को मुकद्दम करे, यानी अपने महबूब को हर चीज में अपने से बालातर, अपने से अफजल और अपने से फोकतर समझे, उसे कहते हैं मोहब्बत। और यही मोहब्बत है जो दीन की रूह है, जो दीन की हकीकत है, जो दीन का बातिन है। इसीलिए तो इमाम ने फरमाया ना, अद्दीनो हुवल हुब वल हुब्बो हुवद्दीन। दीन मोहब्बत का नाम है और मोहब्बत दीन का नाम है। दुरूद पढ़े मोहम्मद और आले मोहम्मद की ज़वात मुकद्दसा पर। उमा सल्लल्लाहु मुहम्मद वाले। मोहब्बत का मुकदमा है और मोहब्बत के उस मुकदमे को, जो परवरदिगार आलम ईमान लाने वालों की सिफात बयान कर रहा है कि वल्लज़ीन आमनु अशद्द हुब्बन लिल्लाह, ईमान लाने वाले मोहब्बत में शदीद होते हैं। ये मोहब्बत कैसे पैदा होती है? जब तक इंसान के अंदर मारिफत ना हो मोहब्बत तक नहीं पहुंच सकता, और जब तक इल्म ना हो मारिफत तक नहीं पहुंच सकता। ये मारिफत है, जब तक आप पहचानेंगे नहीं, जब तक सही शनाख्त नहीं होगी, जब तक दुरुस्त शनाख्त नहीं होगी, जब तक दकीक और अमीक शनाख्त नहीं होगी, तब तक दिल में मोहब्बत नहीं पैदा हो सकती। जाहिरी मोहब्बत का नाम और मोहब्बत का दावा तो हो सकता है, लेकिन चाहे जाते खुदा हो या जवाते आले मोहम्मद हो, जब तक उनकी मारिफत हासिल ना हो, दुरुस्त मारिफत, दुरुस्त शनाख्त, सही मारिफत, दकीक मारिफत, अमीक मारिफत, उस वक्त तक मोहब्बत कैसे पैदा हो सकती है? जब तक पहचानूंगा नहीं, जब तक सिफात कमालिया और सिफात जमालिया मालूम नहीं होंगे, तब तक मैं उस जात से मोहब्बत कैसे करूंगा? यह मोहब्बत का मुकदमा है जिसे मारिफत कहा जाता है। और मोहब्बत की इंतहा और मोहब्बत का कमाल है फना, कि जहां पर इंसान अपने आप को भूल जाता है और अपने अपने महबूब में गर्क हो जाता है, अपने महबूब में फना हो जाता है, अपने महबूब की जात में
तमाम हो जाता है। उस मकाम को कहते हैं मकाम फना, फिर उसका हाथ नहीं रहता, महबूब का हाथ बन जाता है। उसकी जबान नहीं रहती, महबूब की जबान बन जाती है। उसकी मर्जी नहीं रहती, महबूब की मर्जी बन जाती है। फिर उसे वजहुल्ला कहा जाता है, फिर उसे ऐनुल्ला कहा जाता है, फिर उसे लिसानुल्ला कहा जाता है, फिर उस जात को नफ्सुल्ला कहा जाता है, उस वजूद को रूहुल्ला कहा जाता है। जहां पर इंसान खुद को फना कर देता है, फिर रसूले खुदा को कहना पड़ता है कि अब अल्लाह की मर्जी को नहीं देखो बल्कि फातिमा जहरा की मर्जी को देखो। फातिमा जहरा जिससे राजी हो जाए अल्लाह उससे राजी हो जाएगा। ये इस्लाम है ना जो कह रहा है अद्दीनो हल दीनो इल्लल हुब वल बुग्ज़। सवाल कर रहा है क्या दीन मोहब्बत और बुग्ज के सिवा भी कुछ है, यानी अच्छों से मोहब्बत करना और बुरों से नफरत करने के सिवा भी दीन में कुछ रखा है, दीन में कुछ है इसके सिवा, यानी उन अच्छों से मोहब्बत करना जो अच्छाई का रास्ता दिखाते हैं, उन अच्छों से मोहब्बत करना जो मोहब्बत का रास्ता दिखाते हैं। और इमाम बाकिर अलैहि सलातो व सलाम दुरूद भेजे मोहम्मद और आले मोहम्मद की ज़वात मुकद्दसा पर। क्या इरशाद फरमाते हैं मौला, वल्लाहे मा अहब्बल्लाहु, खुदा की कसम इमाम खा रहे हैं, अल्लाह उससे मोहब्बत नहीं करता, मन अहब्बत दुनिया, जिसके दिल में दुनिया की मोहब्बत हो। यानी कैसे हो सकता है कि जिसके दिल में दुनिया की भी मोहब्बत हो और उसके दिल में खुदा की भी मोहब्बत हो, दो बरअक्स चीजों की मोहब्बत एक साथ जमा नहीं हो सकती। मौला दूसरी शर्त बता रहे हैं, मन अहब्बत दुनिया व इला गैरना, और अल्लाह उससे भी मोहब्बत नहीं करता जो हमारे अलावा किसी और से मोहब्बत करे। अल्लाह उसी से मोहब्बत करता है जो हमसे मोहब्बत करे और जिसके दिल में दुनिया की मोहब्बत ना हो। ज़ियारत जामे कबीरा में हम क्या पढ़ते हैं, इमाम हादी अलैहि सलातो वसलाम, इमाम अली उन्नकी अलैहि सलातो वसलाम की तालीम करदा अजीम उशान ज़ियारत, उसमें हम क्या पढ़ते हैं, मन अहब्बकुम फकत अहब्बल्लाह, ए मौला जिसने आपसे मोहब्बत की उसने अल्लाह से मोहब्बत की। वमन अबगज़कुम फकत अबगज़ल्लाह, जिसने आपसे नफरत रखी उसने अल्लाह से नफरत रखी। अब आपके जहन में सवाल पैदा होना चाहिए कि क्यों खुदावंद मुताल अहले बैत की मोहब्बत का हुक्म दे रहा है, अहले बैत की मवद्दत का हुक्म दे रहा है। कुरान हो या हदीस, हर जगह पे अहले बैत की मवद्दत और अहले बैत की मोहब्बत का हुक्म दिया गया। क्या हमने मुहावरा नहीं सुना हुआ उर्दू का कि एक नियाम में दो तलवारें नहीं रह सकती, एक दिल में दो मोहब्बतें कैसे जमा हो सकती है, खुदा की भी मोहब्बत हो और आले मोहम्मद की भी मोहब्बत हो। सवाल है या नहीं, एक दिल में दो मोहब्बतें कैसे जमा हो सकती है, एक नियाम में दो तलवारें कैसे रह सकती हैं, खुदा की भी मोहब्बत और आले मोहम्मद की भी मोहब्बत, ये कैसे हो सकता है। तो सबसे पहले तो यही बात गलत है कि क्यों नहीं हो सकता, एक दिल में दो मोहब्बतें हो सकती है। एक माँ है जो अपने चार बच्चों से मोहब्बत करती है, बराबर की मोहब्बत करती है, बिल्कुल वैसी मोहब्बत करती है चौथे बच्चे से जैसी पहले बच्चे से मोहब्बत करती है। एक दिल है लेकिन चार बच्चों की मोहब्बत बराबर की जमा है। हां यह मुहावरा भी सही है कि एक दिल में दो मोहब्बतें जमा नहीं हो सकती, एक नियाम में दो तलवारें नहीं रह सकती। वो किसकी दो तलवारें नहीं रह सकती, वो कौन सी दो मोहब्बतें हैं जो एक दिल में जमा नहीं हो सकती, वो दो बरअक्स चीजों की मोहब्बतें हैं जो एक दिल में जमा नहीं हो सकती। इसीलिए इमाम ने कहा अल्लाह की मोहब्बत और दुनिया की मोहब्बत एक दिल में जमा नहीं हो सकती। अल्लाह की मोहब्बत और आले मोहम्मद की मोहब्बत दो चीजों का नाम नहीं, ये एक चीज है कि जिसे अल्लाह ताला हुक्म दे रहा है कि मन अहब्बकुम फकत अहब्बल्लाह, ए आले मोहम्मद जिसने आपसे मोहब्बत की दर हकीकत उसने अल्लाह से मोहब्बत की। ये तो एक मोहब्बत है, ये तो दो मोहब्बतों के नाम नहीं है, ये तो मोहब्बत का एक तूली सिलसिला है जो चल रहा है। यानी आले मोहम्मद की मोहब्बत के जरिए से अल्लाह की मोहब्बत तक पहुंचना है, और जो अल्लाह की मोहब्बत तक पहुंचने का दावा करे आले मोहम्मद की मवद्दत के बगैर, समझो कि वो अपने दावे में झूठा है। क्यों? क्योंकि जिस चीज का परवरदिगार हुक्म दे रहा है वो उसी चीज पे अमल नहीं कर रहा। मोहब्बत की तो पहली निशानी यह है कि इंसान महबूब के नक्शे कदम पर अपना कदम रखता है, ये तो मोहब्बत की पहली निशानी है। इंसान जब खुदा से मोहब्बत में गर्क हो जाए तो खुदा उसे अपना मजहर बना देता है, अपने सिफात की जलवागाह बना देता है।
इसीलिए तो अमीरुल मोमिनीन की ज़ियारत में क्या पड़ता है, सलाम अलैका या मीज़ान अल आमाल, सलाम हो आप पर कि आप कौन हैं, लोगों के आमाल का तराजू हैं आप। यानी क्या, यानी जब अल्लाह, जब इंसान को अपने आमाल को देखना हो, जब इंसान को अपने आमाल को परखना हो, जब इंसान को अपने आमाल की दुरुस्तगी की निशानदही करनी हो, तो वो जाकर अमीरुल मोमिनीन के आमाल में, अमीरुल मोमिनीन के आईने में अपने आमाल को देखे। जितने उसके आमाल अली के आमाल से मुताबिकत करते हो, समझो तुम्हारे आमाल कबूल हैं। मीज़ान अल आमाल का मतलब यह है, मीज़ान अल आमाल यानी क्या, यानी वो आमाल का पलड़ा है, यानी एक तराजू होता है, उसके दो पलड़े होते हैं, दो तरफ होती है, एक तरफ जिंस रखी जाती है जिसका आपको वजन करना होता है, और एक तरफ वो पैमाना रखा जाता है जिसका वजन किया जा चुका होता है। हर जगह पे इसी तरीके से होता है। अगर आप तालिब इल्म है, अगर आपको किसी सीगे का वजन करना हो, तो आप किसके वजन पे जाके करते हैं उसका वजन, फा आला, फा एन और लाम। जब आप हुरूफ असली को उस फा एन और लाम पर जाके रखते हैं, तो आपको पता चल जाता है कौन से हुरूफ असली है और कौन से हुरूफ जाहिद है। इसी तरीके से अपने आमाल को ले जाओ अली के आईने में जाकर देखो, तुम्हें समझ में आ जाएगा कौन से आमाल कबूल है और कौन से आमाल जाया हो गए। ये तो पैगंबर ने पैमाना दे दिया कि अली की विलायत के बगैर किया जाने वाला हर अमल तुम्हारे मुंह पर मार दिया जाएगा, अगरचे वो अमल कितना ही ज्यादा क्यों ना हो। अगर कोई रात रात भर इबादत करे, अगर कोई दिन दिन भर रोजे रखे, अगर कोई ओहद जितनी पहाड़ी जितना सोना सदका दे दे, उसके बावजूद भी उसका आमाल उसके मुंह पे मार दिए जाएंगे, वो जन्नत की खुशबू तक नहीं सूंघ सकेगा। और अगर मोहब्बत की मेराज देखनी हो, अगर मोहब्बत का कमाल देखना हो, अगर मोहब्बत की औज देखनी हो, तो हमें करबला में नजर आती है। कैसी कैसी मोहब्बतें हैं कि फरिश्ते हैरान हैं। कभी भाई की भाई से मोहब्बत है अबुल फजल अब्बास की शक्ल में, कभी बहन की भाई से मोहब्बत है जनाब ज़ैनब कुबरा की शक्ल में। और आज आधा अशरा गुजर गया, मुहर्रम के दिन तमाम हो रहे हैं, कब रोएंगे इमाम हुसैन पर अगर इन दिनों में ना रो सके, अगर इन दिनों में गिरिया ना कर सके, तो फिर कब गिरिया करेंगे। आज़ादारों, बहुत सख्त मुसीबतें हैं। बनी हाशिम के जवानों का जिक्र शुरू हो चुका है। इमाम रज़ा फरमाते हैं वो 18 जवानों ने बनी हाशिम कि जिनकी ज़मीन पर कोई मिसाल नहीं मिलती, जनाब ज़ैनब के वो लाल कि जिनकी कोई मिसाल नहीं मिलती है। कौन जनाब ज़ैनब? उम्मुल मसाइब कहा गया, उम्मुल मसाइब। 7 सफ़र किए हैं जनाब ज़ैनब ने। पहला सफ़र जो बहुत सुकून के साथ गुजर गया, कूफे, मदीने से कूफे की तरफ सफ़र अपने बाबा के साथ। कौन ज़ैनब सफ़र कर रही है के रिवायात में मिलता है, जब जनाब ज़ैनब रसूल अल्लाह की ज़ियारत करने जाती थी। मसाइब तो उस वक्त से शुरू हो गए ना जनाब ज़ैनब के, जब 5 साल की उम्र में रसूल खुदा ने आंखें बंद की, पहली दफ़ा जनाब ज़ैनब यतीम हो गई। उसके बाद जनाब ज़ैनब देख रही है, अभी कुछ दिन ही गुजरे कि नाना इस दुनिया से रुखसत हुए, कि माँ को दरबार में जाना पड़ रहा है। जनाब ज़ैनब साथ जा रही है ना, उसी वक्त से मुसीबतें शुरू हो गई है, उसी वक्त से मसाइब शुरू हो गए हैं। आज़ादारों, वो जनाब ज़ैनब कि जब रसूल खुदा की ज़ियारत करने जाया करती थी, तो अमीरुल मोमिनीन कहते थे, ए हसन, ए हुसैन, जाओ ज़ैनब की निगहदारी करो, और ए ज़ैनब कुबरा, रात की तारीखी में जाना, कहीं किसी की नज़र तुम पे ना पड़ जाए। वो जनाब ज़ैनब कुबरा। और जब मदीने में रसूल खुदा की मरकज पे पहुंचनी थी, तो हसन और हुसैन चिरागों को गुल कर देते थे, जब तक जनाब ज़ैनब रसूल की ज़ियारत करती थी, चिराग गुल रहते थे, चिराग बुझे हुए रहते थे। वो जनाब ज़ैनब जिसके पर्दे का इस तरीके से अहतमाम किया गया। और दूसरा सफ़र किया है जनाब ज़ैनब ने इमाम हसन के साथ, बाबा का दुख लिए हुए कूफे से दोबारा मदीने की तरफ। सख्त सफ़र है, क्योंकि बाबा को खो के आई हैं कूफे में,
लेकिन फिर भी हसन हुसैन साथ है। और अब जो तीसरा सफ़र कर रही है जनाब ज़ैनब, वो 28 रजब सन 60 हिजरी को अपने भाई हुसैन के साथ मदीने से मक्के का सफ़र कर रही हैं, और सन 60 हिजरी में ही 8 जिलहज्जा को बीवी ज़ैनब हैं जो मक्के से अब कूफे का सफ़र, अब करबला का सफ़र कर रही हैं। ये सफ़र तो बहुत सख्त है ना। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास आए, हुसैन ना जाइए। इमाम हुसैन कहते हैं अल्लाह मुझे कतील देखना चाहता है। जनाब अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास कहते हैं ए हुसैन अगर जाने का इरादा ही कर लिया है तो कम अज कम ये ज़ैनब कुबरा, ये बेटियों और बहनों को ना लेकर जाइए। इमाम हुसैन एक और जुमला कहते हैं कि अल्लाह ने इरादा किया है कि ये बेटियां ये बहनें असीर हों। और ये काफिला अब जो करबला की जानिब चला, एक और सफर हजरत ज़ैनब का है जो अब करबला से कूफे की तरफ है। हाय हाय कितना सख्त सफर है। और एक और सफर जो करबला से शाम का सफर है और फिर शाम से मदीने का सफर, ये सफर हैं जनाब ज़ैनब के। वो जनाब ज़ैनब कि जब पैदा हुई हैं तो रसूल खुदा गोद में लेकर रो रहे हैं। जब रोता हुआ देखा तो सवाल किया गया या रसूल अल्लाह रोने की क्या वजह है, या रसूल अल्लाह गिरिए की क्या वजह है। रसूल खुदा बयान करते हैं कि जिब्रील अमीन आए थे, मुझे खबर दी कि जब मेरा बेटा हुसैन करबला में शहीद होगा तो ये ज़ैनब कुबरा होंगी जो इमाम हुसैन के साथ होंगी। हाँ ज़ादारो, वो ज़ैनब कुबरा कि जो तन्हा जनाब इमाम हुसैन के साथ नहीं है बल्कि अपने नूरुल ऐन, अपने औन मोहम्मद, अपने लख्त जिगर, अपनी ज़िंदगी का असासा और ज़िंदगी का सरमाया लेकर इमाम हुसैन के साथ आई हैं। और आयतुल्ला खामनाई बयान करते हैं मसाइब पढ़ते हुए कि जनाब ज़ैनब ने, मैंने नहीं देखा, आयतुल्ला खामनाई कहते कि कभी अपने बच्चों पे गिरिया किया हो, कभी औनो मोहम्मद कह के रोई हो, मैंने कभी ये नहीं सुना। आरा बयान करते हैं कि हाँ दो मकामात हैं कि जिनके लाशे पर गिरकर जनाब ज़ैनब ने गिरिया किया। एक अली अकबर का लाशा है कि जब अली अकबर के लाशे को देखा, अरे शबीह रसूल है, अरे वो रसूल जैसी जुल्फे, वो रसूल जैसी आंखें, जनाब ज़ैनब से बर्दाश्त ना हुआ, अपने आप को अकबर के लाशे पे गिराया। वाह मोहम्मदा। और दूसरा लाशा के जिस पे गिरकर जनाब ज़ैनब ने गिरिया किया वो अपने भाई हुसैन का लाशा है, हुसैन के लाशे पे गिरी और सदा बुलंद की या रसूल अल्लाह हाज़ा हुसैन मुरम्मल बिद्दिमा मुकद्दा लाज़ा। ये वो हुसैन है के जिसके हाथ पांव काट दिए गए। हाँ ज़ादारो, कभी अपने बच्चों पे गिरिया नहीं किया, करबला में बच्चों पे गिरिया ना किया, कूफा में बच्चों पे गिरिया ना किया, अरे शाम में बच्चों पे गिरिया ना किया। शायद इसलिए गिरिया ना किया हो कि हुसैन देख रहे हैं, हुसैन का कटा हुआ सर है देख रहा है, शायद हुसैन को शर्मिंदगी ना हो, अरे मेरे भांजे, अरे मेरी बहन के बेटे मेरी राह में कुर्बान हो गए। शायद इसलिए जनाब ज़ैनब ने अपने गिरिए को रोक के रखा, शाम में कटे हुए सर आए, हुसैन का सर लेके गिरिया किया। अरबाबे मिंबर बयान करते हैं जब औनो मोहम्मद में कोई गिरिया करने वाला नहीं था, शाम की एक खातून ने कहा क्यों इन बच्चों की माँ जिंदा रही, क्या इन बच्चों की कोई माँ नहीं जो इन पे गिरिया कर सके। अदादारों लुटा हुआ काफला दोबारा करबला आया, हुसैन ज़ैनब कुबरा ने जनाब हुसैन की कब्र पे गिरिया किया। वाह हुसैन कह के मातम किया। अरे करबला से मदीने पहुंची, कब्र रसूल में गई, फटा हुआ कुर्ता निकाला, या रसूल अल्लाह तुम्हारी ज़ैनब आई है, सौगात सफर लेकर आई है, या रसूल अल्लाह ये फटा हुआ कुर्ता, ये खून आलूद कुर्ता, अरे तुम्हारी उम्मत ने तुम्हारे हुसैन के बदन पे रहने न दिया। अजादारों कब्रे फातिमा पे गई,
कभी उन्होंने मोहम्मद पे गिरिया ना किया, जनाब इमाम हुसैन के घर में गई, उन्होंने मोहम्मद पे गिरिया ना किया। आए माँ का दिल है, ए शहीदों की माओ, ए वो माओ जिनके बच्चे हुसैन की राह में कुर्बान हो गए, ए अपने जवानों को हुसैन की राह में कुर्बान करने वाली माओ, तुम्हारी अजमतों पर सलाम। ए पहलवाने हजरत जैनब, तुम्हारी अजमतों को सलाम। ए अपने दो दो तीन तीन बच्चों को अल्लाह की राह में कुर्बान करने वाली माओ, तुम पर सलाम। हाँ तुम्हारे बच्चे तुम्हें बहुत अजीज थे, लेकिन ओनो मोहम्मद के सदके। अरे जैनब जब अब्दुल्ला बिन जाफर तैयार के घर गई, अपने शोहर के घर जाकर अपनी जब खाली गोद देखी, अरे ओनो मोहम्मद के हजरों पर नजर पड़ी, आए वो छोटे छोटे से कपड़ों पर नजर पड़ी, अब जैनब तेरा ले गया। वाह मोहम्मद, बस सुनिए शायर क्या कहता है, ये कौन सी मस्तूरा है, क्या मांग रही है जनाबे ज़ैनब है, ये कौन सी मस्तूरा है, क्या मांग रही है, इस्लाम बचाने का सिला मांग रही है, हर साहिबे गैरत से रिदा मांग रही है, अरे परदेश में मरने की दुआ मांग रही है, सिया पोश अफलाक तो सुर्ख जमी है, जिब्रील जरा देख ये ज़ैनब तो नहीं है। आए वाह मुसीबत, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, रिजन बिकज़ाए व तस्लीमन लिअम्रिक। मातम हुसैन, कहती थी ये ज़ैनब यूं माँ का मान निभाना, यूं माँ का मान निभाना, ए ओनो मोहम्मद, ए ओनो मोहम्मद, ए ओनो मोहम्मद, ए ओनो मोहम्मद। शबीर का तुम सदका हो, शबीर का तुम सदका हो, अब खैमे में नाना, ए ओनो मोहम्मद, ए ओनो मोहम्मद। है माँ को यकीन तुम माँ की बात रखोगे, ये याद रहे खैमों में है प्यासे बच्चे, दरिया पे अगर जाना हो सहरोज के प्यासों, तुम प्यास ना बुझाना, ए ओनो मोहम्मद, ए ओनो मोहम्मद। हर हाल में तुम पर लाजिम है शुक्र खुदा का, ऐ शहजादों
है सब्र तुम्हारा विरसा, फरजंद हो तुम जैनब के शिकवा नहीं करना जब जख्म कोई खाना। ए ओनो मोहम्मा, ए ओनो मोहम्मा, कब हम पे सितम ये करने के लिए आए हैं, ये बद्र ओहद के बदले के लिए आए हैं। लाजिम है रजज से पहले मैदान में तुम पर मदह अली सुनाना। ए ओनो मोहम्मद, ए जब सांस तुम्हारा ली उस वक्त सरहाने आएंगी मादर मेरी, दिल के ये मेरी ख्वाहिश है उस दम मेरी माँ से जख्मों को तुम छुपाना। ए ओनो मोहम्मद, ए या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, वो आबिदे बीमार था, वो आबिदे बीमार था, चलने से जो लाचार था, चलने से जो लाचार था, और शाम का बाजार था, और शाम का बाजार था, और मुस्तफा की बेटियां मौला के माम या हसन या हुसैन, मौला के माम या हसन या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, शबीर की वो लाडली, शबीर की वो लाडली, सीने पे जो शाह के पली, सीने पे जो शाह के पली, जिसकी अमा बन में जली, जिसकी अमा बन में जली, मुंह पर तमा चौके निशान, मौला के माम या हसन या हुसैन, मौला के माम या हसन या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, वो असगरे बेशीर था, वो असगरे बेशीर था, और हुरमला का तीर था, और हुरमला का तीर था, प्यासा गला क्यों करकटा, प्यासा गला क्यों करकटा, लरसी जमीन और आसमां, मौला के माम या हसन या हुसैन, मौला के माम या हसन या हुसैन, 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 या हुसैन